હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનો હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ છ વિષય હિન્દીમાં દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા તારીખ સત્તર ચાર બે હજાર પચીસના જે રોજ લેવાની છે એનું સો ટકા ટાઈપિંગ સાથે સંપૂર્ણ પેપરનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો બાજુમાં આવેલા બે લાયકનને પ્રેસ કરો જેથી તમને અવનવા વિડીયોની માહિતી નોટિફિકેશન મળી શકે

तीन में से किन्हीं दो देने हैं इतनी शक्ति हमें देना दाता मन का विश्वास कमजोर होना हम चले नेक रस्ते पे हम भूल कर भी कोई भूल होना तो हे दाता है ईश्वर तो हमें इतनी ताकत दे कि तुझ पर मेरे मन का भरोसा कभी कम न हो हम हमेशा अच्छा और ईमानदारी के रास्ते पर चले और भूल कर भी हमसे कोई गलती न हो

જેમાં દરેક વિષયના પાંચ પાંચ જેટલા પેપર છે તો સર અમને આ પેપર ક્યાંથી મળશે બહુ સરસ પ્રશ્ન છે ભાઈ ધોરણ છ વાર્ષિક પરીક્ષાના પરિણામ લક્ષી પ્રશ્નપત્રો કુલ ત્રીસ થી પણ વધુ પ્રશ્નપત્રો છે બરાબર જે આપણે વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે જેમાં ત્રણ થી બાર ધોરણના તમામ વિષયના વિડીયો લેક્ચર સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી સ્વાધ્યાયન પોતી પ્રોજેક્ટ બુક તો ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશનલો જેમાં તમારા મોબાઈલ નંબરનો ઓટીપી નાખશો એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરવાનું વિષય પસંદ કરવાનો પાઠવા વિડીયો જોઈ શકશો ઓકે ચાલો આગળ વધીએ ત્રીજું છે વ इस वसुधा पर हम अपने प्रयत्नों से इस धरती पर सुनहरी सुबह आएंगे हमें मानवता के गीतों की फिर शुरुआत करनी है जय जवान जय किसान प्रश्न एक बार प्रश्नों के उत्तर लिखिए तीन में से किन्हीं दो हम ईश्वर से कैसी जिंदगी की कामना करते हैं हम ईश्वर से कामना करते हैं कि वह हमें जितनी भी जिंदगी दे वह भली हो हमारा मन पावन कैसे बनेगा हमारा मन करुणा के जल से पावन बनेगा क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं हम पिछड़ेपन को छोड़कर समय के साथ आगे बढ़े तो दुनिया में यश पा सकते हैं प्रश्न अ सही वाक्य चुनकर वाक्य फिर से लिखिए नेपोलियन की बहन का नाम क्या था इलाइजा ईरान की राजधानी का नाम बताइए बगदाद प्रश्न ब प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए मित्र के साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए बापू के बारे में आप क्या जानते प्रश्न बेक प्रश्नों के उत्तर लिखिए किन्ही दो हम धरती पर सुख सुविधाएं कैसे निर्माण करेंगे अली ख्वाजा और वाजिद के बीच झगड़ा क्यों हुआ नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिए चार में से किन्ही तीन कहां सुनी होना वाद विवाद होना सिर पकड़कर बैठ जाना निराश होना रोब जमाना प्रभाव दिखाना आईना बनाना बहुत चमकदार बनाना दिए गए चित्र के आधार पर आठ से दस वाक्य लिखिए तो मित्रों यह इस चित्र में समुद्र के तट का दृश्य दिखाया गया है समुद्र में एक नाव है जिसके पाल पर ध्वजा फहर रही है दो व्यक्ति नौका विहार कर रहे हैं। बराबर तो तुम्हारे आमार ओके। चित्र के आधार पर कहानी लिखिए बरबर

ઇલાઈજા છુપાઈ ગઈ હતી અને નેપોલિયન પ્રયોગ કરે દાદાજી દાદી મેરી દાદીજી યાત્રા પર ગઈ હે લેખક લેખિકા લેખિકા કહાની લિખ રહી બહન ભાઈ ભાઈ મુજબ છોટા હૈઠ શેઠાની સેઠાની દુકાનમાં બેઠી અધ્યાપક અધ્યાપિકા अध्यापिका पढ़ रही है पंडित पंडिताइन पंडिताइन रामायण सुनाने लगी प्रश्न आठ प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए पांच प्रश्न में से चार के उत्तर दीजिए वाँचे गुजरात अभियान के संदर्भ में राज्य सरकार ने कौन सा सूत्र घोषित किया था तो वाँचे गुजरात के संदर्भ में राज्य सरकार ने यह सूत्र घोषित किया था जो पुस्तक के मित्र वो मेरे भी मित्र जन्मदिन के अवसर पर मित्र को कौन सी भेंट देनी चाहिए जन्मदिन के अवसर पर मित्र को पुस्तक की भेंट देनी चाहिए किसाब किताबें किसका स्रोत होती है किताबे ज्ञान का स्रोत होती है पूजन्य पत्र में किसके महत्व के बारे में लिखा है पूजन ने पत्र में पुस्तकों के महत्व के बारे में लिखा है पुस्तक के बारे में गांधी जी ने क्या कहा था पुस्तकों के बारे में गांधी जी ने कहा था कि पुस्तक हमारे मन के लिए साबुन का कार्य करती है प्रश्न आठ ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए चार में से किन्हीं तीन पत्र किसने किसको लिखा है पत्र क्यों लिखा गया है पुस्तकों से किसकी पूर्ति होती है पुस्तकें मन के लिए साबुन का कार्य करती है यही किसने कहा था प्रश्न नौ निम्नलिखित वाक्यों में उचित स्थान पर विराम चिन्हों लगाकर वाक्य फिर से लिखिए इन तीन सिक्कों से क्या होगा इलाइजा कहने लगी चलो भैया हम यहां से भाग चले मित्रों ये जो सको छो जो दुर्गावती बचपन से ही बहादुर थी वाह तुम बड़े बहादुर हो निम्नलिखित कहावत का अर्थ स्पष्ट कीजिए पांचवी सिक्किंग है चार जो गरजते हैं यो बरसते नहीं जो डिंग मारते हैं वे काम नहीं कर सकते जैसी करनी वैसी भरनी जो जैसा करता है उसे उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है आसमान से गिरा खजूर में अटका एक के बाद एक विपत्ति में फंसना कंगाली में आटा गीला जब पहले से आर्थिक स्थिति खराब हो तो और भी समस्या आ जाना कोयले की दलाली में हाथ काला बुरी संगति या काम का असर बुरा ही होता है यानी बुरे काम से बुरा ही मिलती है निम्नलिखित विषय पर निबंध तीन में से किन ही एक मेरा प्रिय त्योहार बराबर दिवाली होली आप जो भी हो कोई भी लिख सकते हैं पुस्तक हमारी मित्र है पुस्तक हमारी मित्र है बराबर ये भी लिखी सक विज्ञान का महत्व विज्ञान का महत्व बराबर वीडियो पोस्ट कर लिखी सको दी गई परिस्थिति के आधार पर किन्हीं एक परिस्थिति पर लिखिए अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देता हुआ पत्र लिखिए तो मित्रों तुम्हारा मित्र ने जन्मदिवस की शुभकामना पाठ तो तुम्हारे पत्र लिखवा है बराबर तुम्हारे मित्र देवेंद्र और वृक्षारोपण का महत्व समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए बराबर वृक्षारोपण नु शु महत्व है તો આ સાથે વ્યવસ્થિત વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશન થઈ ગયું જે તમે પીડીએફ સ્વરૂપે મેળવી શકશો અથવા વિડીયો પોઝ કરીને જોઈ શકો છો તો બધાને સારા માર્ક્સ પ્રાપ્ત થાય એવી વેટિજિટલ મોકલવાના છો નેવું ત્રણ પિસ્તાલીસ છ પિસ્તાલીસ જે આપણો એનો વોટ્સએપ નંબર છે બરાબર તો એમાં વ્યવસ્થિત પીડીએફ કે ફોટા પાડીને મોકલજો જેથી કરીને આપણે એ ફ્રીમાં મૂકવાના છીએ ફ્રીમાં ઓ ક્યાં અહીંયા એક્ઝામ પેપરમાં ફ્રીમાં છે એટલે તમે આરામથી તમારે જુદા જુદા જિલ્લાના પેપર જોવા હોય તો પણ તમે જોઈ શકો તો ચાલો બધાને બેસ્ટ ઓફ લક અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત અને આ વિડીયો કેવો લાગ્યો ચોક્કસથી કમેન્ટ કરશો અસ્તુ